साथियों, माननीय पायलट साहब आते ही उनको बगाने से तोड़ा जाएगा, इसलिए आप जगह दे दीजिए प्लीज। जिलाध्यक्ष महोदय बच्ची रामविलास चौधरी साहब, सिलावत खान साहब, जमील जी, मुझे तो कहा था कि यहाँ पर रास्ते में स्वागत रखा है, मुझे नहीं मालूम था यहाँ पर आप सब लोग इकट्ठे हो गए। सभी लोगों को दर्शन करने का मौका मिला। पूरे राजस्थान में दौरा करने के बाद आज टोंक में शहर के तमाम लोगों से मुलाकात हुई और जो माहौल मुझे देखने को मिल रहा है, मैं दावे से कह सकता हूँ कि राजस्थान में ऐतिहासिक बहुमत लेकर सरकार कांग्रेस पार्टी अब सिर्फ 2-2.5 घंटे बचे हैं चुनाव प्रचार को थमने में। अभी मोदी जी भी घूम रहे हैं, अमित शाह भी घूम रहे हैं, योगी जी भी घूम रहे हैं, लेकिन ये राजस्थान के लोग यहाँ योगी मोदी कोई चलने वाला नहीं है, चलेगा। मैं तमाम नौजवान साथियों से कहना चाहता हूँ 7 तारीख को मतदान करें। माहौल अच्छा है, आप सबका मन है, लेकिन जब तक एक-एक वोट पेटी में नहीं भर जाएगी, वोटिंग मशीन पे तीसरे स्थान पर हमारा नाम है, हाथ का निशान, कांग्रेस की पहचान, इस पर वोट डालकर सभी माता
नाम अकबर खान है, अध्यक्ष रेल लाओ संघर्ष समिति से। आज आपने पायलट साहब को ये जो बादाम पिस्तों में तोला है, उसका क्या उम्मीद लेके चलते हैं आप? रेल के स्वाद के लिए करा आपने, या आप कौन शहर की जनता के लिए भलाई चाहते हैं? क्या चाहते हैं आप? देखिए साहब, जहाँ तक आपने जो सवाल किया है बिल्कुल सही किया है। मैंने जो कुर्बानी दी है, मेरे लोगों ने जो कुर्बानी दी है, वो टोंक के विकास के लिए, टोंक की रेल के लिए दी है। क्योंकि सचिन पायलट जी ने हमसे वादा किया है कि अगर हमें यहाँ से जिताकर भेजते हैं तो सबसे पहले हमारी प्राथमिकता रहेगी टोंक को रेल से जोड़ने की। टोंक अगर रेल से जुड़ता है तो यहाँ के बेरोजगारी की जो है रोजगारी दूर होगी, यहाँ उद्योग खुलेंगे, किसानों को खुशहाली मिलेगी, टोंक में विकास के आयाम होंगे। कांग्रेस के घोषणा पत्र में पायलट साहब ने रेल का मुद्दा डाला है, उसके अंदर उसके ऊपर क्या विचार है? बिल्कुल सही है साहब। मैं कहना चाहता हूं कि टोंक विधानसभा का यहाँ के लोगों बहुत खुशनसीब हैं कि उनको ऐसा एक कद्दावर नेता मिला है जिसने वादा किया और करके एक कदम आगे बढ़ के दिखा भी दिया और घोषणा पत्र के अंदर रेल को ले भी लिया। इसलिए टोंक की जनता अब पूरी उम्मीद लगाए हुए बैठी है कि माननीय सचिन पायलट जी टोंक को रेल से जरूर जोड़ेंगे और टोंक विधानसभा नहीं बल्कि टोंक जिले के अंदर यहाँ पर जो है विकास की गंगा बहाएंगे। यहाँ का हर एक इंसान खुशहाल होगा, टोंक को 24 घंटे पानी मिलेगा, यही सोचकर। जनता को क्या भरोसा दिलाना चाहेंगे आप? मैं जनता को कहना चाहूँगा, मेरे टोंक विधानसभा की सीट वाली जनता को, कि आज हमें ऐसा कद्दावर नेता मिला है, ऐसा खुशमिजाज नेता मिला है। आप 7 तारीख को घर का एक एक वोट, चाहे महिला हो, बच्चा हो, बुजुर्ग हो, सभी को निकाल के हाथ का निशान ध्यान रखें, सचिन पायलट का चेहरा ध्यान रखें और हाथ के ऊपर बटन दबाने का काम करें और सचिन पायलट को ऐतिहासिक जीत दिलाकर और विधानसभा के अंदर भेज के और उनका राज तिलक कराने का काम करें। धन्यवाद।